Assalamu alaikum, dear students. Hope you all are doing good. Today we are going to continue the previous topic that we discussed from the EVS book, that's lesson number 5, Beautiful World of Birds. In the previous video, we got to know about the different kinds of feathers. We also got to know that how birds can fly and also about some birds which cannot fly and the reason behind that. We also got to know that how birds also need a house for their protection, and for that they build nests. Today we are going to know about the different kinds of nests that a bird makes. So the first one is sparrow. It makes its nest in houses, trees or any other protected places. If we talk about sparrow, अगर हम स्पैरो की बात करेंगे तो इनका जो नेस्ट होता है ये या तो किसी पेड़ पे बनाते हैं या घर के अंदर बनाएंगे, घर के बाहर बनाएंगे या फिर एक ऐसी जगह पे ये बनाते हैं जो इनको लगता है कि यहाँ पे सेफ़ है, जो इनके सेफ्टी जहाँ पे इनकी सेफ्टी हो, तो ये ऐसी जगह पे अपने लिए नेस्ट बनाते हैं. The materials it uses to make its nest are mainly grass, leaves, straw and cotton. एंड जो चीज़ें इनको चाहिए होती हैं अपना नेस्ट बनाने के लिए, इसके लिए इनको पत्तों की ज़रूरत पड़ती है, घास की ज़रूरत पड़ती है, तिनकों की ज़रूरत पड़ती है एंड जो कॉटन होता है उसकी ज़रूरत पड़ती है. तो इन सारी चीज़ों को वो इकट्ठा करके उस जगह तक ले जाते हैं जहाँ पे इनको अपना नेस्ट बनाना होता है एंड फिर वहाँ पे उनका नेस्ट बनाया जाता है. इसी तरह से टेलर बर्ड इट सेव्स इट्स नेस्ट विद इट्स बीक. टेलर इज़ समवन जो कि कपड़े वगैरह जो हम सिलाई वगैरह कराते हैं, सीते हैं, तो वो हम टेलर के पास जाते हैं. तो टेलर बर्ड को ये नाम इसलिए पड़ा है बिकॉज़ ये अपने नेस्ट को सेव करते हैं. जैसे टेलर कपड़े सेव करते हैं वैसे ये अपने नेस्ट को सेव करते हैं. फॉर दैट रीज़न इनको टेलर बर्ड कहा जाता है. तो ये अपनी बीक जो होती है, इनकी जो चोंच होती है, उससे ये जो इनका नेस्ट होता है उसको सेव करते हैं. द मटीरियल इट यूजेस टू मेक इट्स नेस्ट और थ्रेड, वूल एंड वेजिटेबल फाइबर. एंड जो चीज़ें उनको चाहिए होती हैं अपना नेस्ट बनाने के लिए, एक तो धागा होता है, वूल जो होता है जिससे फिर क्लोथ्स बनते हैं, वूल एंड क्लोथ्स, तो वो इकट्ठा करते हैं. इसी तरह से जो वेजिटेबल फाइबर होते हैं लाइक जूट है या फिर कॉटन है, तो इन सारी चीज़ों को इकट्ठा करके इससे इनका नेस्ट बनता है. देन इट्स वॉल्चर इट मेक्स इट्स नेस्ट ऑन हाई ट्री. वॉल्चर जो है ये अपना नेस्ट जो है, घोंसला जो है, बहुत ही ऊंचाई पे बनाते हैं. जो पेड़ बहुत ऊंचे होते हैं तो उन पे ये अपना नेस्ट बनाते हैं. द नेस्ट लुक्स लाइक अ शैलो कप. एंड इनका जो नेस्ट होता है वो एक कप के जैसे होता है जो कि अंदर से उतना ज़्यादा गहरा नहीं होता. द मटीरियल इट यूजेस टू मेक इट्स नेस्ट इंक्लूड स्टिक्स एंड ट्विग्स. एंड जो चीज़ें इनको ज़रूरत पड़ती है अपने नेस्ट के लिए, एक तो जो टहनियाँ होती हैं, छोटी छोटी शाखें होती हैं ट्री की या प्लांट की, वो एंड ऑल्सो जो छोटी स्टिक्स होती हैं, छड़ी वगैरह होती हैं, इन सारी चीज़ों को इकट्ठा करके ये अपना नेस्ट बनाते हैं. वुड पैकर इट मेक्स इट्स नेस्ट इन ट्री ट्रंक्स. ट्री ट्रंक जो होता है बेसिकली इट्स ए सॉर्ट ऑफ स्टम जिसको हम कहते हैं. जैसे जो स्मॉल प्लांट्स होते हैं उनमें स्टेम होता है, बट वही स्टेम जब ये प्लांट ट्री बन जाता है तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो जाता है, ये वाला पार्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो जाता है, उसको हम ट्रंक कहते हैं. तो वुड पैकर जो है वो अपना नेस्ट जो है इन्हीं ट्रंक्स में बनाते हैं. कैसे? इनकी जो बीक होती है, चोंच होती है, वो बहुत ही शार्प होती है, तेज़ होती है एंड ये उस अपनी बीक से एक सुराख बनाते हैं इस ट्रंक में और उसी सुराख के अंदर रहने लगते हैं. सो वुड पैकर जो है इनको किसी मटेरियल की ज़रूरत नहीं पड़ती है एंड सिर्फ ये एक होल बनाते हैं अपनी बीक से. विच चीज़ल लाइक, चीज़ल जो है ये एक ऐसा टूल है जिससे इस पे किसी पत्थर पे या फिर लकड़ी पे कुछ तराशा जाता है. तो इनकी बीक भी इतनी ही स्ट्रॉन्ग होती है, शार्प होती है कि ये एक ट्रंक में सुराख कर सकते हैं, उसी में फिर ये रहने लग जाते हैं. सो इनका जो नेस्ट होता है वो यही सुराख होता है. Then it's weaver bird. It uses grass and twigs to make its nest. जो weaver bird है वो घास और तिनके टहनियाँ जो होती हैं पेड़ की, उसको यूज़ करते हैं अपना नेस्ट बनाने के लिए. The nest is strong and big. एंड इनका जो नेस्ट होता है बहुत बड़ा होता है और वो मजबूत होता है. The entrance is at the low end of the nest. एंड जो नीचे वाला हिस्सा नेस्ट का होता है वहीं से ये नेस्ट के अंदर जाते हैं. सो हर एक बर्ड जो है उसका नेस्ट जो है वो डिफरेंट होता है एक दूसरे से. उनको हर एक बर्ड को जो मटेरियल चाहिए होता है नेस्ट बनाने के लिए वो डिफरेंट होता है. सो आई होप दिस इज़ अंडरस्टूड टू यू. दिस वाज ऑल अबाउट कि हाउ डिफरेंट बर्ड्स हैव डिफरेंट टाइप्स ऑफ नेस्ट, की किस तरह से डिफरेंट मटेरियल का वो यूज़ करते हैं अपना नेस्ट बनाने के लिए.
I hope this is understood to you. Thank you and have a good day.